हालेलुया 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 हालेलुया। धन्यवाद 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 धन्यवाद। राजाओं के राजा, प्रभुओं के प्रभु, मेरे सर्वशक्तिमान, मेरे परमेश्वर पिता, आकाश पृथ्वी को बनाने वाले प्रभु, सारे सृष्टि के सृजनहार, सारे पृथ्वी के मालिक, मेरे परमेश्वर, मैं एक बार फिर से आपके चरणों के निकट में आती हूँ प्रभु जी। धन्यवाद देती हूँ खुदावन प्रभु, मेरे सांसों को बरकरार रखा पिता, और मेरे प्रिय भाई बहनों को प्रभु जो यूट्यूब हमेशा प्रार्थनाओं को सुनते रहते हैं, निरंतर प्रभु विश्वास करते हैं प्रभु, उनका धीरज है पिता आप पर प्रभु जी। वो परमेश्वर पिता अपने विश्वास पर, अपनी मांग पर, जो आपको मांग रहे हैं पिता, उस पर विश्वास रखे बैठे हैं मेरे पिता, आशा लगाए बैठे हैं प्रभु। उन सबों को भी प्रभु आपने संभाला मेरे पिता। ओ परमेश्वर, उनके घर के, उनके फैमिलियों को प्रभु, उनके बच्चों को, उनके माता पिताओं को प्रभु, उनके हर एक घर के सदस्यों को प्रभु जी आपने संभाला प्रभु। उनके संग और साथ रहा मेरे परमेश्वर, हर एक समस्या, हर एक प्रॉब्लम से बचा कर रखा प्रभु उन्हें परमेश्वर प्रभु जी पिता। उनकी सांसों को प्रभु आपने संभाला मेरे पिता। मैं धन्यवाद देती हूँ प्रभु, धन्यवाद देती हूँ मेरे प्रभु जी, तेरी अनुग्रह, तेरी दया के लिए मेरे पिता। हम निर्बुद्धियों को प्रभु आपने संभाला पिता, हम पापियों के लिए प्रभु आपने पिता सहायता किया, मदद किया प्रभु, तेरा धन्यवाद। इस समय प्रभु हर एक लोग प्रभु, जिस कॉलोनी, जिस स्थान से प्रभु जी आप फिर से प्रभु आपकी प्रार्थना सुन रहे प्रभु, आपकी प्रार्थनाओं को इस समय पिता पूरे परिवार के साथ शेयर कर रहे हैं प्रभु जी। जो प्रभु विनती प्रार्थनाओं को प्रभु, गिड़गिड़ाहट को प्रभु जी इस समय परमेश्वर पुकार रहे हैं आपको मेरे पिता, सच्चे मन से, पूरे हृदय के साथ मेरे प्रभु। आज मेरे पिता उनके प्रार्थनाओं की ओर तेरे कान को फेर दे प्रभु। आज उनकी हर एक विनती व्यर्थ न जाने पाए पिता, लेकिन आज सबों के लिए आस का कारण हो जाए पिता। उनकी हर एक पुकार उनके लिए उद्धार का कारण हो जाए। हर एक उनकी परमेश्वर प्रभु आपसे मांगना व्यर्थ न हो प्रभु, लेकिन बड़ी उन्नति और आस का कारण ठहरने पाए प्रभु। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता आज हर जवानों के लिए पिता, हर बुजुर्गों के लिए प्रभु जी, जो मेरे प्रभु आपकी प्रार्थनाओं में सामर्थ्य को देखते हैं, आपकी प्रार्थनाओं में चंगाई और छुटकारा आशीषों को देखते हैं प्रभु जी। सचमुच में मेरे पिता उनके जीवन में प्रभु जी और भी तेरी आशीष, तेरी बरकत आने पाए मेरे पिता। हम प्रार्थना करते हैं पिता, ओ प्रभु कई प्रकार की समस्याएं रहते हैं प्रभु जी इनके जीवन में पिता। आज कहीं ना कहीं परेशानियों से लोग गुजर रहे हैं मेरे पिता, कहीं ना कहीं बीमारियों से, दुख तकलीफ से गुजर रहे हैं मेरे प्रभु। उनके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ, जो प्रभु बार बार परमेश्वर अपने फ्यूचर की चिंता करते हैं, अपने लाइफ टाइम की चिंता करते हैं, अपनी लॉन्ग टाइम की चिंता करते हैं मेरे परमेश्वर, अपने भविष्य की चिंता करते हैं प्रभु, खाने पीने की चिंता करते हैं मेरे पिता। ओ परमेश्वर प्रभु जी, आज मेरे पिता चिंता करने के समय जो प्रभु उनका बीपी लो हो जाता है मेरे पिता, मैं आज हर एक जवान और बुजुर्गों के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु कि आज पिता जो भी शैतान प्रभु इन्हें डिप्रेशन में डालकर, तनाव में डालकर और चिंता में डालकर जो उनके बीपी को लो कर देता है प्रभु, आज ही पिता दुष्ट आत्मा की शक्तियों को इनके जीवन से मैं निकालती हूँ मेरे पिता। और निकलने पाए प्रभु, हम आपके नाम से डांटते हैं मेरे प्रभु शैतान को, जो भी बार बार इनके मस्तिष्क को प्रभु, ओ प्रभु कई प्रकार की चिंताएं लाता है, भय लाता है, डर लाता है प्रभु जी। हर एक समस्याएं प्रभु यीशु नासरी के नाम से जाने पाए इनके छोड़ के, ओ प्रभु उनके देह प्रात्मा प्रभु जी पिता, ओ शैतान जो कब्जे कर रखा है प्रभु निकलने पाए मेरे पिता। आज हर एक भाई बहन प्रभु मुक्ति पाने पाए, आजादी पाने पाए प्रभु, चंगाई पाने पाए। हर एक बुजुर्ग प्रभु जो इस समय परेशान रहते हैं प्रभु, उनकी हर एक प्रॉब्लम, चिंता दूर हो जाए मेरे पिता। प्रभु जी आज से प्रभु अपनी सारी चिंता आपको देने वाले बनने पाए, अपनी सारी समस्या, सारी प्रॉब्लम आपको देने वाले बनने पाए प्रभु जी। दया करो, इनके चिंताओं को हर लीजिए, इनके हर एक बोझ समस्या को हर लीजिए, ताकि प्रभु जी जो भी पिता ओ प्रभु इन्हें परमेश्वर ज्यादा चिंता करने से कई प्रकार की समस्याएं आते हैं पिता, इनके जो बीपी लो हो जाते हैं प्रभु, आज ही पिता ये गंदा शिकायत, गंदा लक्षण इनके जीवन को छोड़ के जाने पाए प्रभु। ये बुरा काम प्रभु इनके जीवन में होता है प्रभु, आज वो निष्क्रिय हो जाने पाए पिता, इसी वक्त इनके जीवन को छोड़ के जाने पाए मेरे प्रभु जी। दया करो पिता, हर एक के परमेश्वर प्रभु जी आप बीपी को छीन लीजिए पिता, जो भी गड़बड़ी है, जो भी बार बार कम ज्यादा होने वाली गंदी आत्मा है प्रभु, वो यीशु के नाम में दूर हो जाए मेरे पिता। प्रभु आज हर एक की सहायता कीजिए पिता। मैं आज उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु, जो इस समय मेरे प्रभु जी पिता कई प्रकार के प्रभु जी चिड़चिड़ापन से परेशान है मेरे प्रभु जी, कर्जों से परेशान है मेरे पिता, उनकी कर्जे उनके सिर से उतरने लगे मेरे प्रभु। आज मेरे पिता उनके लिए एक ऐसा उपाय, मार्ग खोलिए पिता, ऐसे उनके लिए रास्ता आज खोलिए प्रभु, ताकि पिता अपने सारे कर्जों को वापस लौटाने वाले बनने पाए, किसी के कर्जदार ना होने पाए ये परमेश्वर, कोई किसी भी भाई बहन की उधारी योग्य ना होने पाए मेरे प्रभु। हम प्रार्थना करते हैं आज इनके सिरों से बड़ी से बड़ी कर्जें आज उतरने लगे, बड़ी से बड़ी परमेश्वर प्रभु जी पिता उधारियां आज इनके माफ होने लगे, इनकी उधारियां चुकाने लगे मेरे प्रभु जी। दया करो पिता, इनके द्वारा होकर प्रभु, इनके बुद्धि के द्वारा इस्तेमाल होकर इन्हें अच्छी काम, अच्छी योजना, अच्छा प्रबंधन के लिए निकाल प्रभु, अच्छाई की
स्रोत खोल प्रभु, ताकि अपनी सारी प्रभु जी पिता कर्जों से छुटकारा पाने पाए, अपनी हर एक उधारी से छुटकारा पाने वाले बनने पाए। मैं प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु जी, जो परिवार प्रभु आज मेरे परमेश्वर प्रभु जी पूरी तरह से शैतान के बंधनों में जकड़े हुए हैं पिता, उनके लिए हम प्रार्थना करते हैं मेरे प्रभु, वो बंधन से भी छुटकारा पाने पाए, आजाद होने पाए मेरे पिता। हर एक दुष्ट आत्मा की शक्तियों से जो पीड़ित है प्रभु, बिस्तरों में पड़े हैं मेरे पिता, कई लोग प्रभु आज दवा गोलियां, उनके कई दवा गोलियां आज परमेश्वर प्रभु जी है प्रभु, लेकिन वो दवा गोलियां उनके काम नहीं आ रहे पिता। हर एक इंजेक्शन उनका लगाना तो लगाते तो है प्रभु, लेकिन काम नहीं आता पिता। ऐसे भाई बहन प्रभु आज थक गए हैं मेरे प्रभु जी, संसार में इन चीजों को प्रभु दवा गोलियों के असर से थक चुके हैं मेरे पिता, और आज आपके पास आए पिता। इनका खाली मन है प्रभु, शांत मन है पिता। आज यीशु के नाम से हर एक के मन में प्रभु आनंद को भर दे मेरे पिता। आज नई खुशखबरी इनके झोली में डाल दे मेरे परमेश्वर, ताकि प्रभु हर एक भाई बहन, हर एक जवान जो इस समय निरंतर प्रार्थना सुनते हैं, जो प्रभु विश्वास कर रहे हैं प्रभु जी, और पिता जो प्रभु आज मेरे पिता अपने प्रॉब्लम से हार चुके हैं और आज आप पर विश्वास कर रहे हैं प्रभु जी, सचमुच में मेरे पिता इनके दवा गोलियां, हर एक इंजेक्शन प्रभु जी जो बार बार महीने में 2 3 4 5 दिन के बाद लगते थे प्रभु, आज वो बंद होने लगे मेरे प्रभु जी। प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु, मैंने आपके नाम से दुआ किया है परमेश्वर, आगे की चिंता आप करने वाले हैं प्रभु जी। हम आपके नाम से प्रार्थना किए प्रभु, इनके इंजेक्शन जो बार बार लगते थे प्रभु, आज वो बंद हो न जाने पाए मेरे पिता। जो भी भाई बहनों को प्रभु जी खाने में या प्रभु सीध बाव की प्रॉब्लम्स रहती है, शिकायतें रहती है प्रभु, उनके जीवन से पिता हर एक सुझाव की गंदी आत्माएं भी निकलने लगे पिता। हर एक उनके जो बॉडियों को परमेश्वर किसी प्रकार के कारण के वजह से, मौसम की कुप्रभाव की वजह से या खान पीन की गड़बड़ी के द्वारा मेरे प्रभु, या प्रभु कई प्रकार के पापों के द्वारा हो जाता है प्रभु, हमसे अपराध हो जाते हैं, जिसके चलते हमें कई प्रकार के परमेश्वर प्रभु शैतान हमें कब्जा कर लेता है, हम अपने तरीके से इस्तेमाल करना चाहता है प्रभु। लेकिन मैं आज इनके लिए प्रार्थना करती हूँ प्रभु, हर एक समस्याओं से छुटकारा पाने पाए पिता। हर एक शीत, हर एक दम, हर एक खांसियां इनके जीवन से जाने पाए मेरे पिता। ऐसे ऐसे कितने अच्छे अच्छे बच्चों को प्रभु जी पिता, छोटे छोटे बच्चों से लेकर प्रभु बड़ों तक प्रभु जी, जो खांसियों से परेशान रहते हैं मेरे पिता, हर पल हर समय प्रभु ऐसे ऐसे दम खांसियां आती है उनके जीवन में मेरे पिता, जिसके चलते प्रभु जो ने कई प्रकार के रास्ता अपनाना पड़ता है, वो कई प्रकार के प्रभु सूजी और इंजेक्शन लगवाना पड़ता है प्रभु। आज मेरे पिता डॉक्टरों के डॉक्टर आप हो प्रभु, वेदों के वेदों आप हो मेरे प्रभु, आपके लिए कोई कार्य कठिन नहीं है मेरे प्रभु जी। आज ही पिता यीशु के नाम से उनकी खांसियां दूर होने लगे। हर एक जो प्रभु जी पिता आज खांसते थे प्रभु जी, खांसियां सर्दी जुकाम उनके जीवन में थी प्रभु, आज हर एक के प्रभु शरीर से, हर एक के सिरों से, हर एक के गले से प्रभु खांसी की गंदी आत्माएं निकलने पाए मेरे परमेश्वर, हर एक गले को छोड़ के जाने पाए प्रभु जी। ए पिता दया करो प्रभु, सहायता करो पिता, मदद करो मेरे परमेश्वर। मैं आज इनके लिए आपके नाम से प्रार्थना करती हूँ प्रभु, हर एक गंदा शिकायत इनके जीवन से जो पाई जाती है पिता, वो हमेशा के लिए निष्क्रिय हो जाने पाए, हर एक दुष्ट आत्मा इन्हें छोड़ के जाने पाए पिता। हर एक लोभ लालच जो दिलाती है प्रभु, मन में कई प्रकार की व्यभिचार की बातें लाती है, सबको यीशु के नाम से हम निष्क्रिय करते हैं। धन्यवाद खुदावन प्रभु, आपने सारी प्रार्थनाओं में अपना मुख का प्रकाश हम पर चमकाया और हमारी सारी प्रार्थनाओं के अपने कान को फेरा प्रभु। तेरा कोटि कोटि धन्यवाद पिता। और परमेश्वर, मेरा प्रार्थना करना आपके लिए व्यर्थ ना हो प्रभु, लेकिन इन सबों के लिए प्रभु जितनों ने सुना आशीष और उद्धार का कारण हो जाए मेरे पिता। दया करो मेरे परमेश्वर, मन की इच्छा को जानते हो प्रभु जी, भले इनका मन दाया बाया भटकता है प्रभु, लेकिन आप जानते हो प्रभु शैतान ये काम वो प्रभु जी पिता इनके द्वारा होकर करता है प्रभु जी। आज मेरे पिता हे प्रभु ने चंगाई और छुटकारा दे दीजिए पिता, इन्हें पूरी तरह से मुक्ति और आजादी दीजिए जो परेशान है मेरे प्रभु जी। हे पिता धन्यवाद, धन्यवाद यीशु पापा, आपने हमारी सारी प्रार्थनाओं को सुना। इन सब प्रियों को एक बार फिर से तेरे हाथों में सौंपते उद्धार करता मुदाता मसीह यीशु नासरी के नाम से मांगते हूँ, दया सुनिए और ग्रहण कीजिए। आमीन आमीन आमीन।